And we are here to discuss about a very important topic and to discuss about an upcoming sector that is a solar renewable energy. Now, why is this the upcoming sector? Because with the Government of India aim, the aspirational target to install 175 gigawatt of renewable energy has actually opened plethora of career options for a lot of students. With this investment comes the opportunity. अगर इतना बड़ा टारगेट है तो मार्केट के लिए बहुत पॉजिटिव न्यूज है और हमारे जैसे काफी कैंडिडेट्स के लिए और स्टूडेंट्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि हम किस तरीके से इस जो भी जॉब रोल्स हैं इस सेक्टर में उनके बारे में जानें और अपने आप को स्किल करें इन जॉब रोल्स के लिए और फिर वी कैन टैप ऑन द अपॉर्चुनिटी. इन फैक्ट आई वुड लाइक टू कोट इट अ फैक्ट दैट अप्रोक्सीमेटली इट इज एस्टिमेटेड कि 13 लाख जॉब अकेले सोलर टेक्नीशियन जॉब रोल में क्रिएट किए जाएंगे इन दिस पर्टिकुलर सेक्टर. सो नाउ विद दिस आई एम एक्चुअली वेरी इंटरेस्टेड टू नो फ्रॉम डॉक्टर ज्योत्सना कि ऐसी और कौन कौन से जॉब रोल्स हैं और इस सेक्टर में ऐसी क्या अपॉर्चुनिटीज हैं जिनके बारे में आज हम इस सेशन में जान सके और अपने आप को तैयार कर सके. सो विद दिस आई वुड एक्चुअली लाइक टू वेलकम डॉक्टर ज्योत्सना. मैं इनके बारे में थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन देना चाहूंगी. ये शी कैरीज अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस एंड इन फैक्ट द इंटरनेशनल एक्सपीरियंस शी हैज टॉट इन टू फॉरेन यूनिवर्सिटीज. करेंटली शी इज द कोऑर्डिनेटर ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ न्यू रिन्यूएबल एनर्जी यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ एंड शी ऑल्सो इज द असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स. अराउंड 25 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन दिस पर्टिकुलर फील्ड. She has conducted several workshops in this particular field. So, hamare beech mein, we have an expert in this particular field, and I am very interested to know from her ki hum kya aur is sector mein hum kis tarike se apne aap ko taiyar kar sakte hain about this upcoming opportunities. So, with this, Dr. Josna, I will welcome. So, with this, I would actually like to start my questions with Dr. Josna. Dr. Josna, sabse pehla sawal hamara. इतनी बातें हो रही हैं सोलर सेक्टर के लिए, सो आई वुड लाइक टू नो, हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एस्पिरेशनल टारगेट के बारे में तो जाना, बट फिर भी हम जानना चाहेंगे कि व्हाई इज दिस पर्टिकुलर सेक्टर सो इम्पोर्टेंट एंड व्हाट हाउ आर स्टूडेंट्स कैन प्रिपेयर फॉर दिस पर्टिकुलर अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज. सो थैंक यू मीनल एंड थैंक यू TCS फॉर गिविंग मी सच अ प्लेटफॉर्म फॉर द आउटरीच. Really, I am really thankful to you people for giving me such an opportunity to be here. And yes, it's the most relevant topic to be talked upon in the present era, because our government is trying to switch towards a cleaner energy. And if we talk about a clean energy, energy is always there. We are using energy. We are using laptops, we are using everything, so we are using energy. So when we talk about the clean energy, that means it is having lesser amount of greenhouse emission, because as the greenhouse emission will increase, our planet will not be a place after certain number of years, a nice place to live upon. So we want to keep our planet a nice and livable place. So we are looking for energy options which are really good. So as Meenal has stated that there is a really good target set by our government, and that is of 175 gigawatt. And I will like to just mention one thing about this target. So if we look about around this target, and this target has to be achieved by 2022. So okay. Out of this 175 gigawatt, we have to achieve 100 gigawatt using solar energy. So just think that that means the largest chunk that has to be achieved is to be done by the solar energy. So as Meenal asked me regarding the importance of the solar energy, so Meenal, I will start with one sentence that our Honorable Prime Minister says every time when he addresses any renewable energy platform, that is one sun and one grid. And that is what our dream is. So हमारी एक जो dream है वो ये है कि one sun and one grid.
तो हमारे ऊपर एक ही सूरज चमकता है, वो हम जानते हैं। अब उस सूरज की एनर्जी हर पूरे प्लैनेट पे जा रही है, वो पार्शियल नहीं है कहीं एनर्जी देने में, बट ये डिपेंड करता है कि किस समय कहाँ पे एनर्जी मिल रही है, किसी दूसरे समय पे कहीं और एनर्जी मिल रही है। बट इस सन से हमें इतनी एनर्जी मिल सकती है कि अगर उसकी जो सन एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है 2 सेकेंड में, अगर वो टोटल एनर्जी कहीं पर हम गैदर करें और उस एनर्जी से हम सारे डिवाइसेस जो एनर्जी रन डिवाइसेस है उनको रन करें, तो रफली हम 2 आवर्स के लिए वी कैन रन आवर डिवाइसेस। सो जस्ट सी द नंबर। अब उसके बाद कितना हमारे तक आ रहा है सोलर से एनर्जी, दैट इज डिफरेंट थिंग, बट द एनर्जी प्रोड्यूस्ड बाय द सन, सो दैट मीन्स अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड बाय द सन। लेकिन क्या व्हाई सोलर एनर्जी? सो सोलर एनर्जी कैन बी एक्चुअली हार्नेस्ड एज इलेक्ट्रिसिटी, और उसको हम एक हीट की तरह भी हार्नेस कर सकते हैं। मान लीजिए इफ यू वॉन्ट वॉर्म वाटर, वॉट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू स्विच ऑन द गीजर। द अदर थिंग इज दैट वी कैन हार्नेस द सोलर एनर्जी। सो इस तरह की चीजें जो हम सोलर से कर सकते हैं, वो देर आर एन नंबर ऑफ थिंग्स, एंड द सोलर एनर्जी दैट इज रीचिंग अस इज इमेंस। सो जो लार्जेस्ट चंक जाता है इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी प्लेस, जैसे अगर हम यहाँ बैठे हैं तब भी हम सोलर एनर्जी की बात कर सकते हैं, हम कैलकाटा में बैठे हैं तब भी हम सोलर एनर्जी की बात कर सकते हैं, हम तमिलनाडु में बैठे हैं तब भी हम, ये इंडिया के मैप की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर हम विंड एनर्जी की बात करें, तो विंड एनर्जी पे जैसे ही हम जाएंगे, विंड एनर्जी का भी ठीक ठाक चंक है जब हम बात करते हैं टोटल रिन्यूएबल एनर्जी की, लेकिन विंड एनर्जी केवल कोस्टल एरिया में ज़्यादा ठीक है, क्योंकि वहाँ विंड स्पीड ठीक है। तो जब हम विंड एनर्जी से हम एनर्जी हार्नेस करने की बात करेंगे, तो फिर हमें एरिया स्पेसिफिक होना पड़ेगा। तो जब हम इतना एरिया स्पेसिफिक हो जाएंगे, तो हर जगह हम विंड एनर्जी का यूज नहीं कर सकते। हम दो ही एनर्जी को जनरली हम लेके चलेंगे कि जिनके लार्जेस्ट चंक है। तो अब दूसरा एक जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट सोलर एनर्जी का ये भी है कि अगर हम इस सोलर एनर्जी को स्टैंड अलोन डिवाइस, मतलब हम चाहते हैं मेरे घर में सोलर एनर्जी से लाइट आए, तो हम क्या कर सकते हैं, अपने रूफ टॉप पे एक सोलर प्लांट लगवा सकते हैं, और उस सोलर प्लांट के थ्रू वी कैन गेट सोलर एनर्जी विच कैन रन अवर रेगुलर सोलर हाउस होल्ड डिवाइसेस। लेकिन अगर मान लीजिए हम एक विंड मिल अगर हम चाहेंगे, तो विंड मिल तो हम अपने घर पे नहीं लगवा सकते अगर हम कोस्टल एरियाज में रह भी रहे हैं तब, ठीक है। अब तो इसलिए जो जो सोलर एनर्जी का स्कोप है वो बहुत वास्ट है, मतलब हम लोग उसको बहुत इजीली हर जगह वी कैन यूज इट। तो दैट इज व्हाई वी आर गोइंग द लार्जेस्ट चंक हैज बीन गिवन टू द सोलर एनर्जी। एंड दूसरा जो एक बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है सोलर एनर्जी का, ये भी तो ये जो हम एक्चुअली सोलर एनर्जी को हमें हार्नेस करना, मतलब सोलर एनर्जी से हमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन करना है या तो हीट प्रोडक्शन करना है, तो जो रेगुलर जो टेक्नोलॉजीज हैं सोलर एनर्जी से लाइट प्रोडक्शन की, आइदर हीट प्रोडक्शन, उसमें रेगुलरली बहुत ज़्यादा रिसर्च एंड डिज़ाइन जो है डेवलपमेंट्स हैं, तो हमें एफिशिएंसी तो इंक्रीज हो ही रही है, प्लस उसका कॉस्ट भी रिडक्शन हो रहा है। तो अगर हम मैं एक एग्जांपल दूंगी, अगर 1977 से लेकर के हम करीब 1918 तक की बात करें, तो रफली 95% रिडक्शन हो गया था सोलर एनर्जी के प्रोडक्ट्स के कॉस्ट में, और अब तो ईयरली रिडक्शन हो रहा है। जैसे अगर हमने एक ईयर में अगर हम सोलर एनर्जी के प्रोडक्ट्स में रिडक्शन की बात करें, तो रफली 10-15 प्रोडक्ट्स में हमें रेगुलर डिक्रीज आ रहा है। तो दैट मींस एक तो हमें प्रोडक्ट एडवांसमेंट्स है और सोलर एनर्जी हमें इजीली अवेलेबल है, इसलिए हम सोलर एनर्जी इज द मोस्ट फेवरेबल एनर्जी फॉर द प्रोडक्शन ऑफ, एक सेंटेंस है, यू कैन से विंड एनर्जी इज अ फेवरेबल एनर्जी व्हेन वी गो फॉर द कोस्टल एरिया, बट ऑन बाय एंड लार्ज इफ आई एम टॉकिंग अबाउट। गॉट इट। सो आई थिंक कॉस्ट सेविंग एंड एफिशिएंसी इज द मेन थिंग वी आर लुकिंग आउट एट। So with this, Dr. Jyotsna is my next question. So now we have students जो कि 10th class में हैं, 12th class में हैं, जो कि इस sector के बारे में जानना चाहेंगे कि अगर उनको इस sector में जाना है
तो क्या क्या देखा जाए तो 3 या 4 मेन करियर अपॉर्चुनिटीज क्या हो सकती हैं और वो कैसे इस सेक्टर में जा सकते हैं? देखिए, अगर स्टूडेंट ने 10th पास कर रखा है, 12th पास कर रखा है, तो गवर्नमेंट की तरफ से बहुत अच्छी स्कीम्स हैं। हम क्या चाह रहे हैं भाई, वी वॉन्ट, और मैं एक बात और मीनल यहाँ पर एड्रेस करना चाहूँगी कि भले ही हम टेक्नोलॉजिकली कितना एडवांस हो जाए, सोलर एनर्जी तो हम जब से पैदा हुए उतनी ही आ रही है, ठीक है ना, उसमें तो कोई कमी नहीं। अब हम लोग उसको हार्नेस करने के तरीके जान पाए हैं और हम जान पाए हैं उसकी इम्पोर्टेंस, रेगुलरली हम जान पा रहे हैं। ऐसा नहीं कि अब ज्यादा सन चमकने लगा है, वो हमेशा से उतना ही चमक रहा था, बट उस अब हम इतने अवेयर हो गए हैं अपने प्लैनेट के लिए कि हम उस एनर्जी का यूज करना चाह रहे हैं जो कि पहले नहीं यूज कर पा रहे थे। तो गवर्नमेंट ने इस चीज को देखते हुए कई स्किल, क्योंकि हमें बहुत स्किल्ड हैंड की जरूरत हो, दिस इज अ न्यू फॉर्म ऑफ एनर्जी, तो ये न्यू फॉर्म ऑफ एनर्जी है, तो इसको अगर हम डिप्लॉय करना चाहते हैं ऑल ओवर इंडिया या हम ऑल ओवर अवर प्लैनेट अगर हम इस एनर्जी को यूज करना चाहते हैं, तो हमें टेक्नोलॉजी तो R&D, रिसर्च एंड डिजाइन से मिल गई। गवर्नमेंट ने कुछ पॉलिसी सेट करी जिसके थ्रू हमें वो पैनल्स या वो जो भी चीज हमें चाहिए वो हमारे पास आ गए, बट उनको कौन इंस्टॉल कौन करे, हु इज गोइंग टू पुट इट together so that we can get the energy. So ye installation ke liye we want some skill hands. Sirf installation nahi, there are a lot many things. Ye bahut bada arena hai jisme hum bahut jagah par ek skilled hand ki zarurat hai jo ki hamare paas abhi nahi hai, kyunki ye is energy ko ab hum log ne ek major energy ke form mein dekhna shuru kara hai, lekin government ne bahut sare initiatives is area mein start kare hain, jisme ek बहुत इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव मैं बताऊंगी जो 10th एंड 12th स्टूडेंट के लिए है, दैट इज अ सूर्य मित्र प्रोग्राम, जो कि हम लोग भी अपने स्टूडेंट्स जिन्होंने 10th के बाद ITI कर रखा हो, तो उनको क्या करते हैं, गवर्नमेंट उनको सोलर रूफटॉप के लिए ट्रेन करती है और कोई एक पैसा उन स्टूडेंट से नहीं चार्ज करा जाता है। उनको मिनिस्ट्री ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफाई करती है कि दे आर द स्किल ट्रेनर, और उस सर्टिफिकेट के संग दे कैन गो एंड दे कैन जस्ट स्टार्ट देयर करियर इन न्यू किसी भी सोलर किसी भी इंडस्ट्री के संग जा सकते हैं वो, या खुद अगर उनका वो एज अ एंटरप्रेन्योर दे वॉन्ट टू स्टार्ट देयर ओन स्टार्टअप, तो वो अपना एक नया स्टार्टअप भी कर सकते हैं। तो हम लोग वो 3 महीने में, मतलब गवर्नमेंट ने जो प्रोग्राम बनाया दैट इज अ वेरी टाइट प्रोग्राम, और उस टाइट प्रोग्राम में वो 90 डेज का प्रोग्राम है, लेकिन वो इतना वेल डिफाइंड प्रोग्राम है कि वंस द स्टूडेंट एंटर, उसको नहीं मालूम है कुछ सोलर एनर्जी के बारे में, बट वी स्टार्ट फ्रॉम द स्क्रैच एंड वेन ही और शी लीव्स, तो दैट पर्टिकुलर पर्सन इज ट्रेन्ड इनफ टू गो एंड डू सर्टेन थिंग्स इन द सोलर मार्केट। सो डॉक्टर जोत्सना, इस प्रोग्राम के लिए क्या हमारे 10th और 12th दोनों ही एलिजिबल है, या ये 10th के बाद लिया जा सकता है? 10th के बाद, सॉरी, यू कैन कंटिन्यू विद द क्वेश्चन। या नहीं, सो हमारा सवाल ये था कि 10th के बाद अगर बच्चा लेता है तो उसके बाद इस सर्टिफिकेशन के बाद उसके लिए और क्या एवेन्यूज होंगे अगर वो फर्दर ट्रेनिंग करना चाहे, और अगर 12th पास बच्चा इसको लेता है तो उसके लिए क्या ऑप्शंस होंगे? देखो मीनल, मैं ये मतलब इस चीज को मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूंगी कि ट्रेनिंग जब हम दे रहे हैं तो वी आर हम डिप्लोमा, देखो उसमें डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स भी आते हैं। मैं ये यहाँ पर तुम्हें एक पॉइंट बता दूं कि उसके लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है दैट इज ITI, तो 10th के बाद तो ITI का लोगे, तो आप एंटर कर सकते हो सूर्य मित्र में। डिप्लोमा वाला स्टूडेंट, हमारे पास डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स की बहुत एप्लीकेशंस आती हैं इन ऑर्डर टू गो फॉर द दिस सूर्य मित्र प्रोग्राम, क्योंकि आपने 10th 12th कर लिया, जो भी करा है आपने वो आपने एक स्ट्रीम में करा, अपना पढ़ाई आपने जो भी करी, बट उसमें आपका कहीं रिन्यूएबल एनर्जी वाला एसेंस नहीं था, सोलर का एसेंस नहीं था। तो अगर आप 10th के बाद आ रहे हो, ITI करके आ रहे हो, तो वो तो मेरी ट्रेनिंग पे डिपेंड करता है कि जब हम इतना वास्ट ग्रुप ऑफ ऑडियंस लेके चल रहे हैं हमारे पास पार्टिसिपेंट्स हैं, तो हमें थोड़ी फर्स्ट मतलब पहले 15 दिन कुछ थोड़ा स्ट्रगल होता है कि
क्योंकि उनका मेंटल कैलिबर डिफरेंट होता है. बट आफ्टर दैट बिकॉज द थीम इज न्यू फॉर ऑल द स्टूडेंट्स, सो एवरीवन कम्स एट द इक्वल प्लेटफॉर्म आफ्टर 3 months. सो दिस इज अ गुड प्लेटफॉर्म फॉर दैट. कि हमारे काफी स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी ग्रेजुएशन में एडमिशन ले चुके हैं अंडर ग्रेजुएट्स, और काफी स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी ग्रेजुएट इंजीनियर्स हैं, not in this sector, उन्होंने और engineering की है, तो now what are the options for them if they want to enter into this particular sector? तो Meenal, that is a good point to be raised, क्योंकि हमने 10, 12 की बात कर ली, अब undergraduates पे आते हैं, तो मान लीजिए हमारे पास एक एक और बहुत अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट, ये सारे इनिशिएटिव जो मैं बता रही हूँ इसमें ये these are free of cost, इसमें एक पैसा स्टूडेंट का नहीं लगना है. इसमें दे हैव टू जस्ट बी अवेयर कि उनको ये एवेन्यूज हैं एंड दे हैव टू ज्वाइन देम. तो अगर हमारे पास कोई स्टूडेंट जिसने जो डिप्लोमा करा हुआ हो, या वो इंजीनियरिंग के लास्ट ईयर में हो, या वो वोकेशनल कोर्स जैसे तुमने कहा बीएससी, तो इसी तरह से अगर किसी अंडर ग्रेजुएट के लास्ट ईयर में हो, तो वो वरुण मित्रा प्रोग्राम एक होता है, वो ज्वाइन कर सकता है. एंड उस वरुण मित्रा प्रोग्राम में हम सोलर वाटर पंप्स इंस्टॉलेशन की ट्रेनिंग, जो कि नाइस एंड मिनिस्ट्री ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल की तरफ से कुछ सेंटर्स को दी जाती है, तो उनको हम ट्रेन करते हैं सो दैट दे कैन. एंड कुसुम जो बहुत प्रॉमिसिंग योजना आ रही है गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें बहुत सारे सोलर वाटर पंप्स का इंस्टॉलेशन होना है, और हमारे पास वर्किंग हैंड्स, इतने स्किल्ड हैंड्स नहीं है, तो दिस इज वन ऑफ द प्रॉमिसिंग एरिया जहाँ पर गवर्नमेंट ने एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम को का शुरुआत करी है, दैट इज नोन एज द वरुण मित्रा स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम. तो यहाँ पर स्टूडेंट्स ज्वाइन कर सकते हैं एंड दे कैन जस्ट कम अप विद देयर कैरियर इन दिस. और एक चीज और, मान लीजिए अगर किसी स्टूडेंट ने अपना अंडर ग्रेजुएट कम्प्लीट करा है, तो और उसको मतलब एक टेक्नीशियन से ज्यादा उसको मुझे करना है, आई वॉन्ट टू डू समथिंग एल्स विच कैन मेक अ लैंडमार्क, तो उसके लिए क्या है कि वो स्टूडेंट या तो एमटेक या एमएससी रिन्यूएबल एनर्जी, आई विल से दैट स्टूडेंट शुड गो फॉर द फर्दर स्टडीज इन द रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर, आइदर एमएससी रिन्यूएबल एनर्जी और एमटेक रिन्यूएबल एनर्जी, बोथ द ऑप्शंस आर इक्वली गुड. सो उस सेक्टर में जा करके तब फिर वो रिन्यूएबल एनर्जी के डिफरेंट फील्ड्स में वहां जाते ही फिर स्पेशलाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, कि अब स्टूडेंट ने एंट्री ली है तो वो सोलर सेक्टर में स्पेशलाइज करना चाहता है, कि वो विंड सेक्टर में स्पेशलाइजेशन चाहता है, कि वो बायो एनर्जी सेक्टर में स्पेशलाइजेशन चाहता है, तो वहां पर क्लैरिटी बहुत हो जाती है. अब मान लीजिए मुझे, हम रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में हम सब पढ़ना चाहते हैं, तो हम मतलब सुपरफिशियली तो मुझे सब आ जाएगा, बट जो डेप्थ है नॉलेज की वो तो आप तभी जब आप एक स्पेशलाइज लाइन ले लोगे तो आपको उस चीज की डेप्थ पता चलेगी. तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए हमेशा मास्टर्स डिग्री इज अ मस्ट, एंड उसके बाद फिर दे कैन दे हैव लॉट मेनी करियर अपॉर्चुनिटीज. वो प्रोजेक्ट ऑफिसर की तरह आ सकते हैं, वो फील्ड सर्वेयर की तरह आ सकते हैं, एंड देर आर दे कैन कम अप एज अ साइंटिस्ट ऑल्सो इन द फील्ड ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर. सो फिर उसके बाद उनके पास मतलब ऐसे टेक्नीशियन वाली जॉब्स तक ना रह करके उनके पास जो कैनवस है जॉब का वो अनलिमिटेड. But, so I've got a lot of questions from audience, Dr. Jyotsna. सबसे important जो हमें काफी लोग पूछ रहे हैं कि who are the companies who are actually hiring for the this particular sector? अगर आप 3 या 4 main companies के बारे में बता सके. तो मैं वारी एनर्जी करके एक टाटा पावर सोलर सिस्टम ही है जिसको आप लोग जानते ही होंगे, एक विक्रम सोलर है, एक अडानी है, ये सब मेजर कंपनीज हैं जो इस समय सोलर सेक्टर में बहुत काम कर रही हैं, एंड दे आर रियली लुकिंग फॉर वेरी गुड स्टूडेंट्स हु कैन कम अप एंड जॉइन देयर सोलर सेक्टर. एंड नॉट ओनली सोलर सेक्टर, दे आर वर्किंग ऑन डिफरेंट एरियाज डिपेंडिंग ऑन वेयर देयर एक्चुअली, उनके तो बहुत सारे ब्रांचेस हैं, तो जहाँ पर भी है तो वो डिफरेंट एरियाज में काम कर रहे हैं. तो दीज आर द मेन कंपनीज जहाँ पर जा करके, और फिर तो छोटी छोटी तो अब हर जगह लॉट मेनी थिंग्स आर कम, लेकिन 5-6
मैंने जो बोली है, दे आर गुड कंपनीज पे द स्टूडेंट कैन हैव अ गुड एंड ब्राइट फ्यूचर. सो डॉक्टर ज्योत्सना, इसी से एक और सवाल आता है कि सपोजिंगली हमारे बच्चों को पता भी चल जाता है कि यू नो आई वी वांट टू गो इनटू दिस, और वो 10th है, 12th है, या ग्रेजुएट इंजीनियर्स भी हैं, पर इज देयर एनी पर्टिकुलर स्किल और अ बैकग्राउंड दे नीड टू हैव टू यू नो व्हिच मेक्स देम एलिजिबल कि नहीं आप यहां पे जा सकते हैं, नहीं अगर आपके पास ये स्किल नहीं है तो आप इस सेक्टर में नहीं जा सकते. तो मैं मीनल जब स्टार्टिंग से आती हूँ, क्योंकि जब हम एकदम मतलब प्रिसाइज आई वांट द इंफॉर्मेशन, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं 12th के अराउंड से. 10th के बाद ITI कर लिया है तो उसने अगर इलेक्ट्रिकल में करा है, उसने मैकेनिकल में करा है, उसने फिटर की तरह करा है, तो ये सारे उसमें कुछ बाइफर्केशंस हैं जो कि जो एलिजिबल हैं फॉर द सूर्य मित्रा प्रोग्राम, और वो सूर्य मित्रा में आ सकते हैं. लेकिन जैसे ही आप हायर उसमें जाना चाहेंगे तो हमारे स्टूडेंट्स जो कि 12th पास्ट हैं, तो उनके लिए जो हम एक अभी तक जो राइडर है, मे बी इन न्यूअर फ्यूचर हो सकता है उस राइडर में भी कुछ वेवर हो, क्योंकि हमें बहुत तरह के सोलर वर्कर्स चाहिए. तो अभी जो है वो 12th साइंस का है कि अगर उसका 12th साइंस है तो वो किसी भी तरह का, जैसे चाहे हम पीवो इन रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें या फिर वो इंजीनियरिंग की बात करें, तो फिर वो उन सेक्टर्स में जा सकता है विद दिस मिनिमम प्राइमरी बेसिक क्वालिफिकेशन. आर्ट्स वालों के लिए एंड कॉमर्स वालों के लिए वेरी सून, कॉमर्स के लिए तो बहुत जल्दी ही देयर विल बी अनाउंसमेंट जो कि डिफरेंट तरह का वर्क करेंगे इन सोलर एनर्जी, बट डोर्स विल बी ओपन फॉर कॉमर्स स्टूडेंट्स ऑल्सो, लेकिन अभी ऐसा नहीं. अगला प्रश्न अगेन ऑडियंस वॉन्ट्स टू नो, एंड दिस इज अगेन अ रिपीटेड क्वेश्चन, अगर उनको इस सेक्टर में व्हाट आर दी जॉब रोल्स, किस किस तरीके की जॉब अपॉर्चुनिटीज, एक तरह के बट क्या क्या जॉब्स हैं उनके बारे में जानना होगा, तो वो व्हाट इज द बेस्ट मीडियम टू नो अबाउट दैट. देखिए आजकल तो बेस्ट मीडियम गूगल है, इसमें नो डाउट है ना, लेकिन फिर भी जैसे हम लोग की वेबसाइट्स हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज की, हम लोग जनरली वेबसाइट्स भी छोड़ दो, अगर हम जैसे मान लीजिए कोई भी जॉब रोल सोलर सेक्टर में चाहता है या रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में चाहता है, तो उसने रिन्यूएबल एनर्जी का मिनिमम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कोर्स तो करा ही होगा, चाहे सूर्य मित्रा कराओ, चाहे वरुण मित्रा कराओ, चाहे विवोक कराओ, चाहे और जितने भी ये कोर्सेज हैं रिन्यूएबल एनर्जी से एसोसिएटेड आज के दिन में, सब के सब स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज हैं, और हम ऑनलाइन प्लेसमेंट कराते हैं, तो हम ऑनलाइन इंडस्ट्री को कॉल करते हैं, एंड डिपेंडिंग कि वो इंटरमीडिएट के बाद दे वॉन्ट टू गो, कि वो अंडर ग्रेजुएट के बाद दे वॉन्ट टू गो, कि मास्टर्स के बाद दे वॉन्ट टू गो, उस तरह से उनकी अपॉर्चुनिटीज खुलती चली जाती है. तो खड़े हुए हैं और उनको कोई गाइड करने वाला नहीं है, और वो जहां भी जाएंगे देर आर एन नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज, जहां पर आप कोर्स ज्वाइन कर रहे हो तो उससे एसोसिएटेड जितनी अपॉर्चुनिटीज होती हैं, हम लोग जैसे हमारा सूर्य मित्रा स्टूडेंट आता है तो हम सूर्य मित्रा स्टूडेंट के लिए डिफरेंट इंडस्ट्री कॉल करते हैं, क्योंकि उसको क्या चाहिए भाई, वहां पर उसको एक स्किल्ड हैंड चाहिए पीवी इंस्टॉलेशन के लिए और पीवी को लुक आफ्टर करने के लिए सोलर रूफटॉप पे. लेकिन अगर हमारा मान लीजिए कोई हमारा वीवो का स्टूडेंट अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट जाता है, तो वो एज अ उसको फिर क्या करेंगे, वो क्या करता है, वो सोलर ट्रेनर की तरह भी एक ट्रेनिंग ले ले सोलर ट्रेनर की, वो सोलर ट्रेनर की तरह ट्रेनिंग भी दे सकता है, वो एक प्रोजेक्ट एनालाइजर की तरह भी काम कर सकता है, वो सुपर प्रोजेक्ट सुपरवाइजर की भी तरह काम कर सकता है. लेकिन अगर उससे भी हायर स्टेज हमारा MSc का स्टूडेंट मान लीजिए या MTech का स्टूडेंट हुआ, तो MTech के स्टूडेंट्स के लिए तो मतलब ये जितनी मैंने अभी BSc के स्टूडेंट्स के लिए बोली वो सारी चीज़ें तो है ही हैं, प्लस उनके लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाला एरिया, दे कैन बी साइंटिस्ट, दे कैन बी लेक्चरर, दे कैन बी
a good expert in the industry, wo counselor ban sakte hain, wo, there are n number of things which can be taken up by MSc student. To bhai aap jitna jis state pe ho उस स्टेट पे फिर यू हैव टू एनालाइज कि आपको किस तरह की जॉब अपॉर्चुनिटी आपके पोर्टफोलियो को ज्यादा मैच कर रही है. तो बहुत हम कहेंगे ये स्टूडेंट स्पेसिफिक क्वेश्चन कि अगर जिस स्टूडेंट को चाहिए तो वो अपना किस कहाँ तक वो सोलर जानता है, कहाँ तक रिन्यूएबल जानता है, उसके आगे हम उसको गाइड कर सकते हैं कि आपको ये जॉब अपॉर्चुनिटी. मेरा अगला क्वेश्चन डॉक्टर जोत्सना, ट्रेनिंग ड्यूरेशन में जैसे बच्चे ने लिया, मतलब बच्चे ने एडमिशन लिया सोलर एनर्जी कोर्स में, आप इस फील्ड में ऑलरेडी यू आर देयर, आपको क्या लगता है कि ड्यूरिंग द ट्रेनिंग व्हाट आर द चैलेंजेस द स्टूडेंट कम अक्रॉस, बिकॉज दिस इज एन अपकमिंग सेक्टर एब्सोल्युटली न्यू, तो कहाँ कहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम्स होती हैं आपके एक्सपीरियंस के बेसिस पे अगर आप शेयर करना चाहें तो. मीनल, हाँ बिल्कुल मैं शेयर करना चाहूँगी क्योंकि ये चैलेंजेस तो हम लोग फेस करते हैं. तो मैं ये बताऊँ कि जैसे रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर सबको मालूम है बहुत प्रॉमिसिंग, लेकिन जब भी कोई नया सेक्टर आता है तो उस सेक्टर को ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि वो नई ओपनिंग है, तो नई ओपनिंग है तो एक जो मेन स्ट्रीम, जैसे हम डॉक्टर, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है, ये सब तो पुरानी एक्सट्रीम्स चली आ रही हैं जिसमें पेरेंट्स भी तुरंत जैसे बच्चे ने इंटरमीडिएट करा तो उसे ये क्वेश्चन होता है, भाई तुम जो साइंस साइड का होता है उसे ये क्वेश्चन होता है तुम्हें डॉक्टर बनना है कि इंजीनियर बनना है, ठीक है. लेकिन अब बच्चों के दिमाग इतने खुल रहे हैं कि वो कहते हैं नहीं मुझे ये बनना है, क्योंकि वो सब तरफ से देख रहे हैं. लेकिन मैम मीनल, आपको यहाँ पर एक बात बताऊँ कि जब हम लोग इस तरह के स्टूडेंट्स जब हम अपने कोर्सेज में लेते हैं तो हमें, मतलब मेन लखनऊ सिटी से अगर हम कहें स्टूडेंट्स तो कम मिलते हैं, क्योंकि उनके पेरेंट्स क्या होते हैं, उनका एक माइंडसेट है, और जनरली इंडिया में पेरेंट्स का माइंडसेट बच्चों के ऊपर हावी हो ही जाता है. वो कहते नहीं भैया तुम ये करो तुम ये करो, तो मतलब कोचिंग कर ही लो, होगा होगा, नहीं होगा नहीं होगा, भाई तब देखा जाएगा, नहीं होगा तो ये स्ट्रीम तो तुम्हारे लिए खुला ही हुआ है. मतलब तो ये तो इस प्रॉब्लम के संग जब हमारे पास जब स्टूडेंट का एक ग्रुप आता है तो बहुत ही डाइवर्स बैकग्राउंड से हमारे पास वो स्टूडेंट का ग्रुप आता है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने कभी सोलर एनर्जी इन सब चीज़ों के बारे में नहीं जाना होता है, इन सब का इंस्टॉलेशन नहीं देखा होता है, तो हमें एक बहुत डाइवर्सिफाइड ग्रुप के संग डील करना पड़ता है. ज़्यादा दिन तक क्लास नहीं करती है, विद इन जैसे अगर मान लीजिए हमारा अंडर ग्रेजुएट में बहुत डाइवर्सिफाइड ग्रुप है तो वो धीमे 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 धीमे, क्योंकि उसको बहुत बड़ी जर्नी तय करनी है, तो धीमे धीमे करके वो ख़त्म हो जाता है. बट अगर सुरमित्रा का है तो उसमें अगर डाइवर्सिफाइड होता है तो हमको रियली वी हैव टू वर्क वेरी हार्ड टू ब्रिंग देम एट अ पॉइंट सो दैट दे कैन स्टार्ट लर्निंग व्हाट एक्चुअली वी वांट टू गेट देम. क्योंकि किसी के पसंद मीडियम की प्रॉब्लम होती है, किसी ने अच्छा सारे बोर्ड्स का कोई एकदम इंटीरियर से करके आ रहा है, उसका इंटरमीडिएट उसका हाई स्कूल बहुत इंटीरियर से है, तो उसको जो टीचर्स मिले हैं, जो दूसरे को जो टीचर्स मिले हैं, जो उसका कॉन्सेप्ट है, वो सब बहुत डिफरेंट होता है, तो उसके संग डेवलप कर पाना थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत चैलेंजिंग होता है. लेकिन मैं अपने जो यहाँ पर इंस्टीट्यूट का स्टाफ है मैं उनको कहूँगी दे आर रियली ट्रेन्ड, वो बहुत अच्छा सिखाते हैं बच्चों को एंड दे रियली डू गुड. थैंक यू डॉक्टर ज्योत्सना. इसके साथ में एक अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं पूछना चाहूंगी, ऑल्दो हमें पता चल रहा है कि दिस इज एन अपकमिंग सेक्टर, पर आपको ऐसा लगता है कि इफ वी लुक फ्रॉम द इंडियाज पर्सपेक्टिव कि ये वाकई जो बोल रहे हैं लोग ये सही है और अगले 3 या 5 साल में ये सेक्टर बूम करेगा? करना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है. तो एक तो, और उसके संग जो एडवांटेज है वो गवर्नमेंट की, जो गवर्नमेंट ने हमें टारगेट्स दिए हैं ये हमारे लिए एडवांटेज है, और हर कंट्री अब धीमे धीमे रिन्यूएबल एनर्जी पे जा ही रही है एंड इंडिया भी पूरी कोशिश करके इट इज़ मूविंग टुवर्ड्स द रिन्यूएबल एनर्जी.
जिसमें हम लोग अभी आज सोलर एनर्जी पे बात करें, तो सोलर एनर्जी की तरफ हम धीमे धीमे बढ़ रहे हैं और बढ़ेंगे. एंड इसमें कोई इंडियन सिनेरियो हो चाहे कोई सिनेरियो हो, इसमें कोई डाउट नहीं है कि हम कमिंग ईयर्स में सोलर एनर्जी विल बी अ मेन स्ट्रीम एनर्जी जो कि बाकी एनर्जीज के संग आगे बढ़ेगी. ओके, वी आर गेटिंग लॉट ऑफ क्वेरीज एक्चुअली. काफी लोग ये जानना चाह रहे हैं. आई थिंक ये हमारे पुराने प्रश्न पे दोबारा आ जाता है डॉक्टर जोत्सना. सो वी हैव स्टूडेंट्स हु वांट टू नो के वन इज बेस्ड आउट ऑफ पटियाला, अनदर वन इज आस्किंग दैट आई एम इन हरियाणा, एंड अगर हमें लोकल रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के बारे में जानना है तो हम कैसे जाने. देखो मैं ये बताती हूँ, 170 हर जैसे नाइस एंड एमएनआरई जो हैं कुछ अपने ट्रेनिंग पार्टनर्स हैं उनके, ठीक है. तो अगर हम इनकी वेबसाइट पे जाएं, नाइस या एमएनआरई की वेबसाइट पे जाएं और उनकी ट्रेनिंग पार्टनर्स की लिस्ट को क्लिक करें, जैसे अगर आज के दिन में हम नाइस के ट्रेनिंग पार्टनर्स की लिस्ट क्लिक करते हैं तो 175 ट्रेनिंग पार्टनर्स हैं जो कि ऑल ओवर इंडिया है. तो अब आप अपने अपने उत्तर प्रदेश की बात करें तो 10 तो लखनऊ में, फिर उसके अलावा और भी बहुत सारी जगह पर हैं. तो अगर आप किसी बड़ी जगह पर रह रहे हैं तो फिर आप अपने घर के पास भी ढूंढ सकते हैं कि भाई ये हैं 10 लोग हैं, इनमें से कौन सा मेरे पास है या कौन सा बेस्ट हमें दे रहा है, तो वो भी एक ऑप्शन हो सकता है. तो आप बस उस वेबसाइट पे जाके यू हैव टू क्लिक एंड फाइंड आउट कि आपके स्टेट में कौन सा है, कितने है. तो उस हिसाब से फिर आपको जो सूटेबल और आपके पास हो, देखिए सूटेबिलिटी दो तरह से होती है, लेकिन सूटेबल वही देखना चाहिए जो ट्रेनिंग अच्छा दे. ट्रेनिंग पार्टनर्स मतलब ऑब्वियसली जब ये गवर्नमेंट के ट्रेनिंग पार्टनर्स हैं तो सभी अच्छे होंगे, बट यू हैव टू थिंक अपॉन कि आप कौन से ट्रेनिंग पार्टनर के संग जाना चाह रहे हैं. और आपके पास बहुत चॉइस है, एक दो चॉइस नहीं, एन नंबर ऑफ चॉइस. तो बस जाइए एमएनआरई की वेबसाइट पे, नाइस की वेबसाइट पे क्लिक करिए ट्रेनिंग पार्टनर्स फॉर सोलर ट्रेनिंग, ट्रेनिंग पार्टनर्स फॉर विंड एनर्जी ट्रेनिंग. अब विंड एनर्जी में भी कुछ ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है, तो आप उस तरह के ट्रेनिंग पार्टनर्स को आप देख करके आप अपने घर के अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से वो ज्वाइन कर. Thanks a lot, Dr. Joseph. I think I'm my next question. Rahul Jadhav is asking, and again I think हमने ये discuss किया है, but I would still like to take it up. इनके ये पूछ रहे हैं कि he has done an electric engineer. He comes from the electric engineer background. So what are the options for him? इसने क्या electrical engineering कर ली है? I think he is complete हो चुका है electrical engineering. Pursuing. अगर वो परस्यू कर रहा है तो मैंने जैसे अभी बताया था कि जब वो लास्ट ईयर में रहे तो तभी से उसके संग ऑप्शन देखो. अगर लास्ट ईयर के बाद तुम जाना चाहते हो तो फिर तो और ऑप्शंस खुल जाएंगे, लेकिन तुम अगर लास्ट ईयर में रहते हुए तुम करना चाह रहे हो तो एक वरुण मित्रा मैंने बताया था कि एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि लास्ट ईयर स्टूडेंट्स कैन डू दैट. तो ये गवर्नमेंट की तरफ का प्रोग्राम है, वो आप जा करके एमएनआरई की वेबसाइट पे आप जाइए, आपको वरुण मित्रा प्रोग्राम के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी और कहाँ कहाँ पर ये वरुण मित्रा के कौन कौन ट्रेनिंग पार्टनर्स है वो भी आपको पता चल जाएगा. तो आप उसमें अगर इसके संग ज्वाइन कर लें तो बहुत अच्छा है, इसलिए क्योंकि आपने अपना इंजीनियरिंग कम्प्लीट करा, उसके संग आपके पास रिन्यूएबल एनर्जी का एसेंस भी आ गया. तो जब आप फर्दर जब आप कुछ करना चाहोगे तो आपके दिमाग में क्लैरिटी बहुत रहेगी कि हमें क्या करना है, हमें इससे फर्दर हमें किस तरफ मूव करना है. तो वो आप जैसे ही इंजीनियरिंग का डिग्री लेके बाहर निकलोगे तो आपके पास और क्लैरिटी रहेगी. तो इसलिए गवर्नमेंट का ये इनिशिएटिव है कि वो ये देते हैं कि दे कैन गो फॉर दिस ट्रेनिंग. और अगर वो ऑलरेडी पास कर चुके हैं तो डॉक्टर जोसना उनके लिए भी वो जा सकते हैं, यूज कर सकते हैं. पास हाँ यूज कर सकते हैं, बट उनके लिए फिर और अपॉर्चुनिटीज हो जाती है. मान लीजिए हमने डिप्लोमा कर लिया है, अगर डिप्लोमा करा है कि बीटेक करा है ये भी डिपेंड करता है. अगर डिप्लोमा कर रखा है तो फिर आप दूसरी तरह के ऑप्शंस हैं आपके पास कि तब तो डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स हमारे पास सारी तरह की ट्रेनिंग करते हैं, चाहे सुमित्रा हो चाहे जो हो वो सारे ट्रेनिंग्स करते हैं. लेकिन मान लीजिए आपने एक रेगुलर इंजीनियरिंग की डिग्री ली है, बैचलर्स डिग्री, तो आप मास्टर्स डिग्री के लिए जा सकते हैं.
एंड मैंने जैसे कहा मास्टर्स डिग्री में आप जाते ही जो जो मेन एडवांटेज है मास्टर्स डिग्री का वो ये है कि आप बहुत लाइन स्पेसिफिक के सोच सकते हैं कि हमें कौन सा रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर हमको हम मतलब मेरा दिमाग या मेरी स्किल या मेरे हैंड्स किसके लिए ज़्यादा इक्विप्ड है, वो सोलर एनर्जी के लिए ज़्यादा इक्विप्ड है कि वो विंड एनर्जी से रिलेटेड ज़्यादा इक्विप्ड है, और या फिर हमें बायो एनर्जी करनी है या हमें जियो थर्मल करना है, तो सारे स्पेशलाइजेशन फिर उसके बाद होते हैं। और उसके बाद फिर स्टूडेंट बहुत फिर उसके पास कोई कोई इसकी रोक नहीं, क्योंकि आपने एक सेक्टर में यू हैव डन योर जॉब, तो उस सेक्टर में तो फिर आपसे ज़्यादा कौन कॉम्पिटेंट होगा, फिर देर आर एन नंबर ऑफ जॉब्स विच यू कैन परस्यू। थैंक्स अ लॉट डॉक्टर सर। सो डॉक्टर ज्योत्सना, काफ़ी स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं कि जब ट्रेनिंग करते हैं तो स्पेसिफिकली इस सेक्टर में कितना कॉम्पोनेंट प्रैक्टिकल है और कितना कॉम्पोनेंट थ्योरी है, मतलब प्रैक्टिकल की कितनी इंपॉर्टेंस है यहाँ पे। स्किल डेवलपमेंट, मैं स्टूडेंट से कहना चाहूँगी बच्चों स्किल का क्या मतलब होता है। स्किल का मतलब होता है ट्रेनिंग ऑफ योर हैंड्स एंड माइंड सो दैट यू कैन डू समथिंग, है ना। स्किल डेवलपमेंट का मतलब ही है कि इसमें प्रैक्टिकल कॉम्पोनेंट ही है, प्रैक्टिकल कॉम्पोनेंट ओवरलोडेड है, लेकिन थ्योरी हम भूल तो नहीं सकते हैं, क्योंकि आप आ रहे हो बेसिक थ्योरी भी नहीं आती होगी तो आप डेवलप नहीं कर पाओगे। बट स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम में 60% से ज़्यादा प्रैक्टिकल होना मैंडेटरी है। तो स्किल डेवलपमेंट का मतलब ही बच्चों ये है कि आप प्रैक्टिकली ट्रेन कर दिए जाओगे कि बस जाओ और यू आर फिट टू गो एंड जॉइन सम इंडस्ट्री एंड पुट ऑन द थिंग्स, उसके लिए आप एकदम रेडी मोड में। सचिव, वी जस्ट वॉन्ट टू आस्क के इस सेक्टर में फीमेल स्टूडेंट्स मीन्स अगर दे वॉन्ट टू गो इन टू दिस सेक्टर, सो हाउ प्रोमिसिंग इज इट फॉर देम, और इज देर एनी स्पेशल प्रिपरेशन विच नीड्स टू बी डन। देखो अब जब हम इतना जेंडर स्पेसिफिक बात करते हैं ना, तो मुझे लगता है कि मैं इसको थोड़ा सा कुछ एग्जाम्पल के संग मैं इसको थोड़ा इसका क्लैरिटी देना चाहूँगी। देखिए कुछ जॉब्स होती हैं जो कि डेस्क जॉब्स होती हैं जो आपको बैठ के करनी होती हैं, ऑब्वियसली जब स्किल कॉम्पोनेंट है तो यू हैव टू पुट अप द प्लांट। एंड मेरे पास एक स्टूडेंट थी, गर्ल स्टूडेंट, एंड वो उसका मतलब वो वैसे भी पर्सनालिटी वाइज शी वाज गुड, तो मतलब वो डेस्क जॉब के लिए तो सूटेबल थी। तो जब उसका एक कंपनी आई एंड उन्होंने कहा कि उसको ठीक ठाक वो दे रहे थे सैलरी, एंड दे वांटेड टू सिट ऑन द डेस्क, एंड जो डेस्क जॉब थी उसको असाइन कर रहे थे, बट उसने क्लियरली मना कर दिया कि नहीं, शी वांट्स टू गो टू द फील्ड, क्योंकि उसकी जो एक्सपर्टाइज है, जो उसने लर्न करा है, जो उसका स्किल है, वो पे ही ग्रो हो सकता है, वो वहाँ बैठ करके उसकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। उस सेंस में जितना सीख गई उतना सीख गई, उसके आगे ग्रो करने के लिए शी वॉन्ट्स टू गो टू द फील्ड। तो अब ये तो सिलेक्शन अब स्टूडेंट को करना है कि वो जा करके प्लांट इंस्टॉल करना चाहता है कि नहीं इंस्टॉल करना चाहता है। जैसे मैं बताऊँ आजकल की फीमेल स्टूडेंट्स दे आर मोर वाइब्रेंट, वो जानना और वो जाती हैं, वो चाहती हैं कि वो फील्ड में जाएं, क्योंकि उनको मालूम है कि इस स्किल का को डेवलप ये और तभी कर पाएंगी जबकि वो फील्ड में जाएंगी। बट ऑब्वियसली उनके टाइम आवर्स होते हैं, जो कि हर इंडस्ट्रीज का ध्यान रखती है कि अगर फीमेल वर्कर है, को वर्कर है, तो उसके कुछ टाइम आवर्स होने चाहिए। भाई इंस्टॉलेशन करना रात के अंधेरे में तो आप इंस्टॉलेशन करने जाओगे नहीं, कहीं पर कोई चेक करने जाना है किसी साइट को तो वो रात को तो आप जाओगे नहीं साइट को चेक करने। तो मतलब इसमें मुझे नहीं लगता है कि किसी तरह से जेंडर बायस्ड है। थैंक्स अ लॉट डॉक्टर जोसा, आई थिंक वी गॉट द फेयर आइडिया। बिल्कुल इसमें बिल्कुल भी फीमेल्स के लिए ये उतना ही ल्यूक्रेटिव ऑप्शन है जितना बाकी कैंडिडेट्स के लिए। थैंक्स अ लॉट। अच्छा अंशुमन जी ये पूछना चाह रहे हैं, ऑल्दो हमने वीवॉक को टच कर लिया है एंड आई थिंक वी हैव लॉट ऑफ क्वेश्चंस, बट हम थोड़ा सा समय के मतलब क्लोजर पे हम आ रहे हैं, लेकिन स्टिल आई विल लाइक टू टेक दिस लास्ट क्वेश्चन।
वो जानना चाहते हैं कि वो बीवॉक कर रहे हैं पर बीवॉक के साथ भी अगर वो कुछ करना चाहें तो कोई ऑप्शन है उनके लिए? एक बात मैं उनको बता दूं कि किसी भी रेगुलर कोर्स के संग आप कोई कोर्स नहीं कर सकते, और अगर आप कर रहे हैं तो दोनों कोर्सेज इनवैलिड हो जाएंगे आपके, ठीक है? तो अगर आप ट्रेनिंग करना चाहते हैं, जैसे जनरली मैंने कहा कि बीवॉक जो है वो क्या होता है, कोई भी वोकेशनल कोर्स, स्किल डेवलपमेंट कोर्स में 60% जो होता है वो प्रैक्टिकल कॉम्पोनेंट होता है, तो हम अपने आप ही क्या करते हैं, इस कोर्स को ऐसा इंडस्ट्री ट्रेनिंग है, आपका प्रोजेक्ट है, तो जो मतलब लास्ट वन ईयर होता है वो हम सिर्फ स्टूडेंट को मतलब फर्स्ट टू ईयर्स में प्रैक्टिकल और थ्योरी का मिक्स रहता है, बट लास्ट ईयर इज कम्प्लीटली डिवोटेड टू द प्रैक्टिकल एस्पेक्ट। तो हम उनसे खुद ही कहते हैं यू गो एंड टेक अ ट्रेनिंग, यू टेक अ ट्रेनिंग, यू बी इन टच विद सम इंडस्ट्री, यू पुट अप योर प्रोजेक्ट, उनसे प्रोजेक्ट भी बनवाते हैं, एंड दे बिल्ड अप वेरी नाइस प्रोजेक्ट। हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छे अच्छे बीवॉक के स्टूडेंट्स के आप प्रोजेक्ट देखे, दे आर रियली रिमार्केबल प्रोजेक्ट्स, तो वो बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, मतलब सोलर बैग्स, सोलर ब्रीफकेस और सोलर साइकिल, ये सब हमारे बीवॉक के स्टूडेंट्स ने बनाया है। तो ये इसके लिए हम उनको फ्री हैंड देते हैं कि भाई आप सबसे यू गो एंड इंटरैक्ट, एंड आप इंटरैक्ट करके एंड यू कम अप विद सम प्लान, कोई अच्छा प्रोजेक्ट प्लान बनाइए, और उसके थ्रू आप कोई एक मतलब एक वर्कएबल कोई हमको प्रोजेक्ट का जो है वो हैंड ओवर करिए, तो वो हमको हैंड ओवर करते हैं एंड वो सही में बहुत अच्छे होते हैं। तो उसको तो अगर हम पेटेंट कराना चाहें तो हम लोग अब लॉन्ग टर्म में हम सोच रहे हैं कि जब स्टूडेंट्स के इतने वाइब्रेंट आइडियाज़ होते हैं, दे कम अप विद सच अ गुड आइडियाज़, तो हम उनको फिर लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा और एनालिसिस करके हमको पेटेंट कराने की भी कोशिश करेंगे। तो हमारा तो उस स्टूडेंट को यही आंसर है, भाई तुम बीवॉक में हो, लास्ट ईयर में खूब एक्सप्लोर करो और एक ऐसा कुछ बनाओ प्रोटोटाइप की जो कि जिसको तुम अपने लिए पेटेंट करा सको, उससे ज्यादा और मतलब दो कोर्सेज एक संग नहीं कर सकते, दो रेगुलर कोर्सेज आप नहीं कर सकते। I think that's very enlightening, Dr. Jyotsna, and thanks for sharing all these valuable information. And I think so. Thank you, Meena, and thank you TCS for giving me such a platform to interact with the students.